or had a delicious lunch. I'm Yashika and I'm here to present my topic, National Financial Reporting Authority. And I hope you all must be a little familiar with this term because this was quite a hot topic a few months back. So can I expect anybody to answer what is NFRA? National Financial Reporting Authority? Except Mehulji. Anybody? So basically, NFRA is an independent authority which will, apart from regulating and recommending auditing and accounting standards, will also regulate the auditors of certain class of companies. And these auditors of certain class of companies will also be regulated by ICAI and NFRA together. So what does this certain class of companies means? So iska matlab hai ki NFRA ke ambit mein kaun kaun si companies aa rahi hain. So NFRA ke ambit mein aa rahi hain listed companies, chahe wo listed ho in India ya fir outside India, unlisted public companies jo teen conditions fulfill kare, ya to unka turnover 1000 crore se exceed kare, ya fir unki borrowings 500 crore se exceed kare, ya fir unki paid up capital 500 crore se exceed kare, to they will be covered in the ambit of NFRA. NFRA can also regulate the auditors of a banking company, insurance company and electricity company or any other company which is recommended by central government or any MCA or SEBI for in public interest. So these are the ambit or the NFRA in which certain class of companies will be regulated. So can I expect anybody to answer what are the certain class of companies whose auditors will be regulated by certain class of companies? Anybody? Listed company, unlisted public company, jinka turnover exceed kare 1000 crores se, borrowing exceed kare 500 crores and paid up capital exceed kare 500 crores. Ya fir banking, insurance, electricity companies. So these are the certain class of companies which are regulated by NFRA. So I expect ki mere is brief introduction of NFRA ke baad aapke dimag mein kuch questions aa rahe honge, like why NFRA was created, because already there was ICAI to regulate the auditors, so why there was a need of NFRA? Was ICAI not competent enough to regulate the auditors of the certain class of companies? Anybody? Why there was need of NFRA to regulate over ICAI? Sachinji? NFRA, I think some standard requirements. Achha, and Sanskarji? You agree with Sachinji? So NFRA came basically because of raising scams. Hamare desh mein bahut scams ho rahe the, be it Satyam or be it PNB scam, due to which government public ka jo confidence tha government mein, auditors mein, ye bahut zyada low ho raha tha. Kyunki Satyam mein it was crystal clear that Ramalinga Raju did a fraud of 14,000 crore rupees by manipulating the books of accounts of company. And jo auditors the, they were also guilty of professional misconduct. बट स्टिल आई सी आई ने बहुत टाइम लिया उन पर एक डिसिप्लिनरी एक्शन लेने में, और जो आई सी आई ने डिसिप्लिनरी एक्शन लिया था वो भी इतना एफिशिएंट और इफेक्टिव नहीं था. एंड उसी के थोड़े टाइम बाद, आई गेस 4-5 ईयर्स बाद ही पीएनबी का स्कैम हो गया था. सो इससे पब्लिक का जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ज़्यादा कम हो गया था ऑडिटर्स में. सो इसकी वजह से गवर्नमेंट गॉट सो फ्रस्ट्रेटेड दैट दे डिडंट इवन वेट टिल द नेक्स्ट फाइनेंस एक्ट, और उन्होंने 13 नवंबर 2018 को NFRA ले आए थे, वो NFRA का एक एक्ट बना दिया था. अब वो NFRA ले आए हैं तो उनकी क्या पावर्स होंगी, क्या उनकी फंक्शंस हैं, क्या उनकी ड्यूटीज़ हैं, तो वो जानते हैं. NFRA की पावर है कि वो इन्वेस्टिगेट कर सकता है CA को या फिर CA फर्म को, या तो खुद की विल से सुओ मोटो, या फिर इफ रिकमेंडेशन इज मेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. उनके पास पावर है कि वो ऑडिटर के वर्किंग पेपर्स भी देख सकता है और उनसे कोई भी इंफॉर्मेशन या फिर डिस्क्लोजर की डिमांड कर सकता है. NFRA की ड्यूटी बनती है कि वो एज स्टेटेड बिफोर कि वो रेकमेंड करे और रेगुलेट करे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स को, और ओवरसी बेसिकली उनकी मेन जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इट इज़ टू ओवरसी द क्वालिटी ऑफ सर्विस बीइंग प्रोवाइडेड बाय द प्रोफेशनल्स एंड सजेस्ट करे मेजर्स टू इम्प्रूव द सर्विस, टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ सर्विसेज बीइंग प्रोवाइडेड बाय द प्रोफेशनल्स. सो दीज आर द मेजर सम मेजर ड्यूटीज एंड पावर्स ऑफ NFRA. अब इसके बाद आता है कि NFRA को हम इंटीमेट कैसे करेंगे, लाइक इंटीमेशन टू NFRA. तो जो भी कंपनीज जो सर्टेन क्लास ऑफ कंपनीज में कवर नहीं हो रहे हैं, जो उसके परव्यू से बाहर है, NFRA के एम्बिट से बाहर है, मतलब ना लिस्टेड है ना अनलिस्टेड पब्लिक कंपनीज, की वो डेफिनेशंस को
conditions को serve कर रहे हैं, उन companies को intimate करना है कि within 30 days में जो जब NFRA के portal पे वो form आ जाएगा, NFRA 1 form, उसके उसको within 30 days में intimate करना है, जो भी उन्होंने auditor appoint किया है on the commencement date. और जो कंपनी इस NFRA के ambit में है, उनको भी NFRA 1 में ही reporting करनी है. और उनको reporting के साथ साथ बेसिकली दोनों में डिफरेंस ये है कि उनका तो एक वन टाइम फॉर्म है, लेकिन इनका ये जो फॉर्म है, जो भी सर्टेन क्लास ऑफ कंपनीज है, इनको ये बार बार फॉर्म भरना है जब भी रीअपॉइंटमेंट होगा उस ऑडिटर का विद इन 30 डेज में. सो दिस वॉज इंटीमेशन टू NFRA. और हर ऑडिटर को जो भी इससे गवर्न है इस एक्ट से, उनको एक एनुअल रिटर्न फाइल करनी है बिफोर 30 अप्रैल. उनको एक एनुअल रिटर्न फाइल करनी है बिफोर 30 अप्रैल एवरी ईयर. अगर कि कोई भी ये कंपनी को इंटीमेट करना था NFRA फॉर्म 1 में, अगर कंपनी इंटीमेट नहीं कर पाती है तो उन पे पेनल्टी एक्शन है अंडर सेक्शन 450 ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013, जो कि कहता है कि किसी और सेक्शन में जो पेनल्टी नहीं लगती वो इस सेक्शन में लगती है, विच इज अप टू 10,000 रुपीज, विच में एक्सटेंड अप टू 10,000 रुपीज. अगर ऑडिटर सेक्शन में ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि आपकी पेनल्टी 450 में लगेगी, इसकी पेनल्टी प्रिस्क्राइब भी नहीं है. मैम, NFRA के रूल्स में ये लिखा हुआ है कि अगर कंपनी ने इंटीमेट नहीं किया तो पेनल्टी लगेगी. हाँ, तो पेनल्टी लगेगी. अगर इसमें ये प्रिस्क्राइब नहीं है कि पेनल्टी 450 सेक्शन में लगेगी, बट जहाँ पर रेसिडुअल है, रेसिडुअल है कि 450 में पेनल्टी लगेगी, ऐसा हुआ नहीं. और जो NFRA 1 टाइम रिटर्न है, वो सर हर जो अपनी मोस्टली जो अपने ऑफिस की बात करें तो सारी प्राइवेट कंपनीज, अपनी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनीज, हर कंपनी उसमें कवर हो रही है. मतलब NFRA में के एडमिट में अपने पास जो कंपनीज है वो आई नहीं. NFRA के एम्बिट में अपने ऑफिस की बात करें तो जो भी कंपनीज अपने पास है, मोस्टली कंपनीज NFRA के एम्बिट में आई नहीं है. सर, क्योंकि वो टर्नओवर क्राइटेरिया कवर नहीं करती है. लिस्टेड कंपनीज है, बट अनलिस्टेड पब्लिक कंपनीज का क्राइटेरिया इतना ज्यादा 500 करोड़ की पेटर कैपिटल वाली है. दैट इज फाइन, चलो, बट आई एम प्रेजेंटली नॉट इंटरेस्टेड इन व्हिच फॉर्म, व्हाट टाइम, व्हाट पेनल्टी. मेरा पहला क्वेश्चन तो ये है कि ये मतलब व्हिच फाइनेंशियल ईयर से होगा. मैंने 2 साल पहले एक लिस्टेड कंपनी की ऑडिट की थी, तो NFRA को मतलब कोई फाइनेंशियल ईयर ऑनवर्ड्स राइट मिला है या अब सर 3 साल पुराना किसी लिस्टेड कंपनी का स्कैम आ गया तो NFRA करेगा क्या? सर, अब NFRA के जो रूल्स है अब नोटिफाई हो चुके हैं, तो अब NFRA के एम्बिट में कंपनीज कवर हो रही है, अब NFRA में कवर होगा और जो प्रोसीडिंग्स आगे होगी वो NFRA के अकॉर्डिंग ही होगी. फाइनेंशियल ईयर वाइज नहीं है. अच्छा, जिस दिन रूल्स प्रेस्क्राइब हुए MCA ने नोटिफाई करे, उस दिन से उसके एम्बिट में कवर होगा. तो मतलब ये है कि आज अगर पुराना कोई भी मसला प्रेसर के सामने आएगा तो प्रेजेंट जो रेगुलेटर है वो NFRA. अगर पुराना भी कोई फ्रॉड आता है तो भी NFRA ही उसको रेगुलेट करेगा, उसको डील करेगा. जैसे अभी ये PNB का है तो वो भी NFRA करेगा. ओके, सो दिस इज समथिंग वेरी स्ट्रेंज, बिकॉज़ अब तक तो इंस्टीट्यूट का ही सोच करके करते थे और अब ये होगा कि वो NFRA करेगा. यस सर. दूसरा मेरा सवाल ये है कि वो नकास जो होता था पुराने, उसमें वो चल रहा है या बंद हो गया? नेशनल एडवाइजरी कमिटी ऑन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बंद हो गया क्या? नहीं नहीं सर, आई गेस चल रहा है अभी. सर, पुराने सारे जो थे ना वो सब तो रिपील हो चुके हैं. कंपनीज एक्ट के सारे जो 2013 के सेक्शन थे वो मोस्टली नोटिफाई हो चुके हैं. अब पुराना 1956 के हिसाब से कुछ जो सेक्शन तो वो रीनोटिफाई करेगा NFRA या वो तो सर अभी अभी तक इसमें ये लिखा हुआ है कि नोटिफाई करेगा, अभी तक कुछ किया नहीं. नोटिफाई करेगा और ये ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स भी करेगा. हाँ, अगर इसने इनिशिएट कुछ भी कर लिया, इंस्टीट्यूट कर लिया,
अगर NFRA ने डिसीजन ले लिया तो इंस्टीट्यूट के पास कोई राइट नहीं, आईसीआई का रोल नहीं रहेगा। अगर कोई पुराना स्कैम भी आता है अभी तक तो आईसीआई में कोई टाइम लिमिट नहीं है, दैट वाज द मेजर रीजन कि लोगों को लगता था कि भाई आईसीआई 10 साल से किसी केस को करे जा रही है, कुछ निर्णय नहीं आता। तो इसमें एनएफआरए में केस को टेक अप करने के बाद कोई टाइम लिमिट होगी जरूर सर? इस एक्ट ठीक है, ठीक है सर। नहीं सर, ओनली स्टैट्यूटरी ऑडिट, इंटरनल ऑडिट और टैक्स ऑडिटर्स पे कवर नहीं है, सिर्फ स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स। इंटरनल ऑडिटर्स भी सर कवर नहीं है। इंटरनल ऑडिटर का रोल है तो दो चीजें आती है, इंटरनल ऑडिटर को कवर क्यों नहीं करती है, दूसरा ये केवल इन जो क्लास ऑफ कुछ एक्टिविटी करती है तो प्राइवेट कंपनीज को क्यों कवर नहीं करती? ये तो धीरे धीरे होगा, बल्कि अभी जब कभी नहीं, आज ही जैसे प्राइवेट में स्कैम आ जाए तो कैसी पावर है? नहीं नहीं नहीं, अगर गवर्नमेंट नोटिफाई कर दे, हां गवर्नमेंट नोटिफाई करके उसको दे सकते हैं सर। गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी तो एनएफआरए उसको रेगुलेट कर सकती है, फिर प्राइवेट कंपनी किसी बड़ी प्राइवेट कंपनी में भी आज गड़बड़ हो जाए तो आप ये नहीं कहते नफरत नहीं हो तो लगे नहीं। मान लीजिए नीरव मोदी की कोई कंपनी है, वो प्राइवेट लिमिटेड हो, जो ऑडिटर अपॉइंट हुआ है अंडर सेक्शन की इंटरनल ऑडिटर भी आना चाहिए इसके स्कोप में। अगर कोई जैसे पुराना भी अगर केस आता है, कोई भी फ्रॉड आता है तो उसको एनएफआरए रेगुलेट करेगी, एंड इन केस अगर एनएफआरए को मिसकंडक्ट लगता है तो उनके पास पूरी अथॉरिटी है दैट दे कैन इम्पोज पेनल्टीज ओवर द इंडिविजुअल सीएस और द सीएफओ, एंड पेनल्टीज भी उनको बहुत स्ट्रिक्ट पेनल्टीज है उनके ऊपर। इट इज़ कि इंडिविजुअल सीएस पे तो पेनल्टी है कि फाइन लगेगा नॉट लेस देन 1 लाख रुपीज और विच में एक्सटेंड अप टू 5 times ऑफ द फीस रिसीव्ड, और सीए फॉर्म्स पे पेनल्टी है कि फाइन लगेगा नॉट लेस देन 10 लाख रुपीज एंड विच में एक्सटेंड अप टू 10 times ऑफ द फीस रिसीव्ड, एंड दे कैन इवन डिबार अ मेंबर फ्रॉम डिबार एन इंडिविजुअल सीए फ्रॉम बीइंग अ मेंबर इन आईसीआई फॉर नॉट लेस देन 6 months विच में एक्सटेंड अप टू 10 years। सो एनएफआरए के पास ये भी एक पावर है कि वो डिबार कर सकता है किसी भी इंडिविजुअल को मेंबरशिप से आईसीआई की। That's it from my side. Any queries? Anybody? Government अभी इसमें क्या है? Government उनके ऊपर एक्टिव रहेगा तो फिर आधार कार्ड होगी। हाँ सर, government का उनके ऊपर दो-दो लगेंगे। एक ही भी करेगा और दूसरा भी करेगा। नहीं नहीं, like disciplinary तो नहीं चलेगा। नहीं नहीं, they will be doing whether the CA has done his work diligently or not. Is there any case of professional misconduct? सर देयर इज ऑल्सो वन क्वेश्चन कि अगर जो इंडिविजुअल सी ए है वो सेटिस्फाइड नहीं है विद द डिसीजन ऑफ एनएफआरए, दे कैन फर्दर अपील इट टू द अपीलेट अथॉरिटी जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर्म करेगी अपीलेट अथॉरिटी। सो इंडिविजुअल सी ए के पास एक फिर भी एक सेवियर है, अगर एनएफआरए उनके अगेंस्ट कोई एक्शन भी ले लेता है स्टिल इंडिविजुअल सी ए और सी ए फॉर्म हैज अ सेवियर कि वो अपीलेट अथॉरिटी में अपील कर सकते हैं इन रिस्पॉन्स टू दैट एक्शन। एनी क्वेरीज एनीबॉडी? थैंक यू सो मच। सर इसके कॉन्स्टिट्यूशन में तो ये है कि चेयरपर्सन होना चाहिए एंड 15 मेंबर्स होने चाहिए, नॉट एक्सीडिंग 15 मेंबर्स। हाँ सर, उनके नाम कुछ रामा लिंग ऐसे कुछ करके साउथ इंडियन लिंग है। नहीं सर, वो थैंक यू। ओके सर, ठीक है, थैंक यू सो मच।